दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, तो ध्यान से देखना, इस वीडियो को बहुत ही बारीकी से देखना। दोस्तों ये वो पंप रिपेयर हो रहा है जिस पंप को रिपेयर करने से पहले कोई भी हाइड्रोलिक कारीगर उसका नाम सुन के भग जाता है छोड़ के। तो दोस्तों इस पंप का नाम है टाटा जैक्सिस का पंप है, और ये जो पंप है जैक्सिस कंपनी का है। तो दोस्तों इसे रिपेयर करने में काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट आती है। 1,19,000 रुपये का इसका सामान आया है। और दोस्तों ये जो सामान देख रहे हो आप, A to Z नया सामान डल रहा है इसके अंदर। और ये जो पंप है दोस्तों इतना खतरनाक पंप आता है कि इसको दोस्तों कोई भी हाइड्रोलिक का कारीगर रिपेयर करने से डरता है, क्योंकि वो लोग सब सामान डाल लेते हैं, उसके बाद भी रिजल्ट नहीं आता है। तो इसे बहुत कम ही लोग हैं जो मार्केट में रिपेयर करने के लिए तैयार होते हैं। तो दोस्तों ये पंप को रिपेयर करना चालू कर दिया है, आप ध्यान से देखते रहिए वीडियो में। एक तो एक ओरिंग लगाते हुए दिखाएंगे आपको, पूरी डिटेल दिखाएंगे। और दोस्तों इसको लगाने के फिट मतलब पूरा बनाने के बाद इसको JCB पे चढ़ाते हुए भी दिखाएंगे हम आपको। तो आप वीडियो ध्यान से देखते रहिए। और ये जो आप वीडियो में देख रहे हैं, इन कारीगर का नाम है सुनील, और ये अहमदाबाद से आते हैं। स्पेशली इसी काम के लिए ये बहुत ज़्यादा माहिर है, पूरे अहमदाबाद में इनका नंबर है और इनका नाम भी काफ़ी ज़्यादा है। तो दोस्तों आपको अगर जो इन भाई साहब से अपने हाइड्रोलिक मशीन का काम करवाना है, हाइड्रोलिक का कुछ भी, तो कमेंट करें ज़रूर, क्योंकि ये भाई साहब एक नंबर का काम करते हैं और आप इनके काम देख ही सकते हो वीडियो में। तो दोस्तों पूरा ये पंप फिट करेंगे और मशीन के ऊपर भी ले जा कर के फिट करेंगे। तो दोस्तों ये जो पंप है टाटा जैक्सिस 120 का, इसमें प्रॉब्लम जो आई थी वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कि पहले जो ये पंप था अच्छा चल रहा था, फिर इसमें धीरे धीरे प्रॉब्लम आई कि स्लो हो जाता था। फिर कुछ टाइम के बाद ऐसी प्रॉब्लम आई कि ये गर्म होकर कुछ ज़्यादा ही स्लो होने लग गया। कुछ तोड़ ताड़ नहीं हुआ था इस पंप के अंदर, पर ये क्या है दोस्तों, गर्म होकर ज़्यादा स्लो होने लग गया था, जिसकी वजह से मालिक परेशान हो गए। क्योंकि पंप स्लो हो जाएगा तो फिर डीजल ज़्यादा खाएगा गाड़ी, क्योंकि रेस करेगा ड्राइवर। तो इसके लिए उन्होंने डिसीजन लिया कि आप इसका पंप रिपेयर कर देते हैं। तो दोस्तों पंप पूरा नया बना दिया है, देख सकते हो आप, सामान A to Z लगा दिया है। और दोस्तों एक और तकलीफ़ है, इसका पंप तो हमने नया बना दिया, पर इसका इंजन है जो थोड़ा सा वीक पड़ रहा है। तो इसके लिए इसका हाइड्रोलिक का जो फ्यूल का प्रेशर है वो थोड़ा सा हमने कम रखा है, ताकि इंजन को ना दबा दे। दोनों चीज़ें अभी चलती रहे मेंटेन। तो दोस्तों आप देख रहे हो ये बॉडी बिठाई जा रही है, मेन बॉडी आ गई, इसके पीछे से एक और दूसरी वाली पिस्टन की शाफ्ट आ जाएगी, तो हो जाएगा ये पंप पूरा फिटिंग। इसमें ज़्यादा कुछ आता भी नहीं है दोस्तों, आपने देखा जो वो ये बस इसमें ये है कि आपको नॉलेज होना चाहिए कौन सा सामान किस हिसाब से बैठना चाहिए और कितना उसकी कंडीशन बाकी है। आप जो देख रहे हो वीडियो में, दोस्तों आप जो भी लोग नए आए हो हमारे वीडियो में, वो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, हमारे पेज को फॉलो करें। एक यूट्यूब चैनल भी है हमारा, वो लिंक बायो में दिया हुआ है, आप जाके फॉलो करें वहाँ से। अब ये